ये बात का रह जाती है, हर मौसम में चेंज हो रही है, तो आप चेंज करेंगे तो इंशाल्लाह आप देखें कि आपको कामयाबी होगी। तो सुपर इन्फ्लुएंजा के लिए आप देखें आपके पास जो दवाइयाँ हैं कि इन्फ्लुएंजियम आपके पास है, बैक्टीरिया आपके पास है, स्ट्रेप्टोकॉक्सिन आपके पास है, स्टेफिलोकाकस आपके पास है, बेसिलिनम आपके पास है, तो आपकी ये दवाइयाँ काम करेंगी। जस्टेशिया आपके पास है, ये लाजमी इंशाल्लाह काम करती हैं और सुपर इन्फ्लुएंजा में भी ये काम करेंगी। और किसी की एक्यूरेट एग्जैक्ट सिम्टम आ रही हैं वो आपको देनी पड़ेगी, विक्टोरियम पर्फ है या जो भी है, हड्डियों में दर्द है वो तो देनी पड़ेगी। लेकिन ये दवाइयाँ अगर आप देंगे तो आपको नज़ला जुकाम खांसी से भी ठीक हो जाएगी। अब खांसी के लिए भी हम आगे नहीं जाते, हम ड्रास्टा दे दी, इपिकाक दे दी, एंटमटाल दे दी, ब्राइजोनिया दे दी, नेटमसल दे दी, थोड़ा सा आगे निकले, आगे देखें कि आजकल के मौसम में जस्टेशिया बड़ा अच्छा काम कर रही है, वो आप देते नहीं। आप देखिए मेफाइटस बड़ा अच्छा काम कर रही है, सेगुलेरिया बहुत अच्छा काम कर रही है, स्पोजिया बहुत अच्छा काम कर रही है, इन दवाइयों को आप इस्तेमाल भी नहीं लाते, जबकि जो केस रह जाते हैं ये 4 5 6 दवाइयाँ और हैं, इससे वो ठीक भी होना शुरू हो जाते हैं। तो ज़रा हिम्मत करके ये दवाइयाँ देंगे, आजकल के मौसम में चेंज हो रहा है, तो इंशाल्लाह नाकामी नहीं होगी, कामयाबी होगी। अब ये देखिए कि जैसे आजकल मैं पिंडी की बात करूं